ये भारत का रेलवे स्टेशन और चलिए आपको दिखाते हैं इस तरफ भाई नेपाल का रेलवे स्टेशन। जी हाँ दोस्तों, दोनों के बीच कितना फासला है चलिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये हमारे देश भारत का रेलवे स्टेशन है और ये है भाई जयनगर, वो कि नेपाल का रेलवे स्टेशन है भाई। यहाँ से इंड होती है, यहाँ से ट्रेन आगे नहीं जाती है। और ये बिहार का विलास रेलवे स्टेशन आप लोग बोल सकते हैं। बाकी यहाँ से ट्रेन स्टार्ट होती है नेपाल के लिए। बाकी चलिए आज के इस वीडियो में आपको दिखाते हैं भाई ये जो जयनगर रेलवे स्टेशन जो नेपाल के अंदर आता है, इसमें क्या क्या फैसिलिटी मिलती है, कितनी ट्रेन चलती है जनकपुर धाम के लिए, कुर्ता के लिए, वो सारा अपडेट देने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए भाई दिखाते हैं। बाकी इस तरफ देख लीजिए भाई, ये 5 प्लेटफॉर्म का रेलवे स्टेशन है जयनगर और इस तरफ सिर्फ और सिर्फ 2 प्लेटफॉर्म है।